आज मैं पूरे एक घंटे तक बोलूँगा नहीं भाई। Hey guys, good morning, welcome back to my new vlog. I hope all are fine and well. तो गाइस टाइटल और थंबनेल देखकर तो आप लोगों को पता चल गया होगा मैं क्या करने जा रहा हूँ, तब भी मैं बता देता हूँ आप लोगों को। आज मैं पूरे एक घंटे तक बोलूँगा नहीं भाई। विथआउट टॉकिंग ब्लॉग बनाऊँगा। विथआउट टॉकिंग ब्लॉग तो कैसे बनाऊँगा, बट एक घंटे के लिए ना ब्लॉग बनाने का तो पूरा दिन होता है, ठीक है। तो एक घंटे तक मैं बोलूँगा नहीं भाई। इस चैलेंज को स्टार्ट करने से पहले आप लोग वीडियो को एक लाइक करके चैनल को एक सब्सक्राइब कर दो भाई, क्योंकि भाई जब चैलेंज स्टार्ट हो जाएगा तब मैं कैसे कहूँगा आप लोगों को वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो गाइज बिना कुछ देरी किए इस चैलेंज को करते हैं स्टार्ट गाइज। ये तो आज हार्ड होने वाला है। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ टाइम और करता हूँ टाइमर को स्टार्ट, उसके बाद तो चलो। तो गाइज देखो भाई 2:07 हो रहे हैं, तो चैलेंज को करते हैं स्टार्ट। तो भाई यस फाइनली हो चुका है हमारा चैलेंज कंप्लीट, ये भी हो चुका है। और वीडियो को एक लाइक करके एक सब्सक्राइब कर दो भाई। भाई बिना बोले एक घंटा रहना आम बात नहीं है भाई, आप ट्राई मत करना भाई। करने हैं तो करना, मुझको क्या, कोई हार्मफुल तो नहीं है भाई ये, ठीक है। बट मज़ा भी आता है, सजा भी आता है। तो फाइनली सब्सक्राइब कर दो भाई। लिखते दौड़ते दौड़ते नाचते नाचते ऐसा ऐसा करते करते हो गया भाई कंप्लीट। तो ये देखो बाहर का नज़ारा कुछ ऐसा है अभी। तो भाई शूट करते करते मेरा मोबाइल का हो चुका है चार्ज ख़त्म, तो चार्ज लगा देते हैं, ठीक है। नाउ डेज कंटेंट तो मिल जाता है मस्त, बट आप लोग सब्सक्राइब लाइक शेयर कुछ भी नहीं करते भाई। मैं पिछले वीडियो में मेरे 5 व्यूज हुए हैं, अब मैं कैसे बनाऊँ यार वीडियो, दिमाग ख़राब। बैकग्राउंड में बहुत नॉइज आ रहा होगा क्योंकि भाई उधर बच्चे लोग खेल रहे हैं, वो देख सकते हो आप। उधर खेल रहे हैं बच्चे लोग खेत में, बट हमको क्या। ये देखो भाई अभी ऐसा है, रात होने लग चुकी है, सनसेट भी हो चुका है, अब तो रात भी हो जाएगी जल्दी भाई। फटाफट लाइक और सब्सक्राइब कर देना भाई यार,
आप लोग नहीं करते ना लाइक और सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो भाई, दबा के भाई सपोर्ट करो यार। उधर भाई चिड़िया देखो यार, दिखे कि नहीं वो? हाँ भाई वो चिड़िया है, बहुत कैमरा शेक हो रहा है भाई। वो भाई एकदम से गायब हो गई यार ना, नज़र हटी दुर्घटना घटी बोलते हैं ना, ऐसा ही। फिलहाल एडिटिंग तो ख़त्म हो गई भाई, यही खुशखबरी है। एडिटिंग मैंने ख़त्म कर लिया भाई, अब थोड़ा है जो क्लिप अभी शूट कर रहे हैं वो डालना है, ठीक है। और 90% तो ख़त्म हो गया है, ठीक है। अब तो ब्लॉग एंड ही करना है सीधा। फिलहाल तो मैं बाहर आया हूँ, मुझे खाने का मन कर रहा है अमरूद। आगे मैंने पेड़ में तो देखा था अमरूद के, बट किसी ने खा लिया हो तो देखते हैं, ये तो खाते हैं वरना नहीं। इधर ही देखा था यार, हाँ भाई इधर है, इधर यहाँ पर है, कैमरे में नहीं दिख रहा है यार। हाँ ये है, तो तोड़ते हैं, लेट्स गो। छी भाई साहब क्या है, अम्बे में भाई कीड़े पूरा ऐसे पड़े ना, छी मुड़ी बिगड़ गया भाई। अब से मैं कभी अमरूद ही नहीं खाऊंगा। हाथ धो लिया भाई यार। ओ भाई साहब एक चीज़ दिखा आप लोगों को भाई, ये फूल को देखो, हाँ गौर से देखना, ठीक है। कितना प्यारा है तू, शक्ल से मारा है तू, दमयंगिर। ओके, तो इसके कितने प्यारे फूल है ना, फ्लावर्स। तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो। फाइनली अब करता हूँ मैं अपना डिनर और इस ब्लॉग को करता हूँ एंड। इफ यू लाइक दिस वीडियो डोंट फॉरगेट टू लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। ओके बाय।